अब से मैं सिर्फ सच बोलूंगा। जानवर खामोश रहे। फिर कुछ तालियां बजने लगे। सच्चाई के साथ वो दोबारा खुशी से अलिफाने लगा। अब वो दूसरों की मदद करता, सच्चाई के खूबसूरत अल्फाज से। इसके दोस्त वापस आ गए, खुश होकर उसका नाम पुकारा। क्योंकि सच बोलना, इससे बेहतर कुछ नहीं। इखलाकी सबक। अगर आप बार बार झूठ बोलेंगे तो लोग सच पर भी यकीन नहीं करेंगे। सच्चाई ही दोस्ती और एतमाद की बुनियाद है।